आप सबके लिए लेकर आ गया हूँ एक और ट्रेंडिंग स्टेटस एडिटिंग। तो वीडियो के स्टार्टिंग में आप सबने स्टेटस का प्रीव्यू देख ही लिया। तो वीडियो पसंद आया आप सबको तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस एडिटिंग मैं आप सबके लिए लेके आता रहता हूँ कि कैसे आप सब इस तरह का स्टेटस एडिट कर सकते हो। तो गाइज चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं, और क्या कैसे करना है मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना। मैंने एक लिंक दिया हूँ, ऑल मटेरियल के नीचे होगा एक लिंक, तो उस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। और जितना मटेरियल आज इस स्टेटस में बनाने में लगा है उन सभी का लिंक दिया हूँ, तो उन सभी को आपको डाउनलोड कर लेना है एक एक करके। और उसके बाद आपको अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको साइड में प्लस आइकन रहेगा, तो आपको इस प्लस आइकन पर क्लिक करके आपको 9:60 का रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड में गियर का आइकन दिखाई देगा सेटिंग, तो आपको इस सेटिंग पर क्लिक करके आपको एडिट सेक्शन में आ जाना है। और आपको यहाँ पर डिफॉल्ट ड्यूरेशन ऑफ फोटो क्लिप आपको कर रख लेना है, यहाँ पर 2 सेकेंड रख लेना है। ठीक है, 2 सेकेंड रखने के बाद नीचे आ जाना थोड़ा, और यहाँ पर आपको इसको फिल स्क्रीन कर देना है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर रहेगा फिट इन स्क्रीन। ठीक है, तो आपको फिल स्क्रीन पर टिक कर देना है, और उसके बाद आपको टिक कर लेना है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ से आपको कुछ अपना फोटो को सिलेक्शन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर कुछ फोटो को सिलेक्शन कर ले रहा हूँ जिसका मेरे को स्टेटस बनाना है, उस फोटो को यहाँ पर मैं सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। तो आप भी जिस फोटो को स्टेटस बनाना चाहते हो उस फोटो को आपको सिलेक्शन कर लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको टिक कर देना है। और इतना करने के बाद अगर जो फोटो आपको सेंटर में ना आए, अगर देख सकते हो मैं आपको यहाँ पर एक दिखा रहा हूँ, जैसे कि ये फोटो को मेरे को एडजस्ट करना है, तो मैं कैसे करूँगा एडजस्ट। तो मैं फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर आपको इस बीच वाले पर क्लिक कर देना है, और आपको इज इक्वल टू पर क्लिक करके आपको 2 फिंगर के मदद से छोटा बड़ा या फिर बड़ा छोटा जिधर रखना चाहते हो उधर आप रख सकते हो। ठीक है, तो मैं थोड़ा और इसको बड़ा कर ले रहा हूँ, और इतने पर मैं इसको सेट कर दिया हूँ। ठीक है, उसके बाद आपको टिक कर देना है इतना करने के बाद। ठीक है, तो मेरा तो सभी फोटो है एडजस्ट, ऑलरेडी एडजस्ट हो चुका है। तो मैं क्या करूँगा, अब मैं फर्स्ट की तरफ आ जाऊँगा, और फर्स्ट की तरफ आने के बाद यहाँ पर आपको लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके मैंने एक स्टेटस का लिंक भी दिया हूँ, इसी स्टेटस का साउंड रहेगा, स्टेटस रहेगा। तो आपको इस स्टेटस को डाउनलोड करना है, और उसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जैसे ही यहाँ पर आप इंपोर्ट करोगे तो यहाँ पर ये इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा नीचे, तो आपको इसको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, और यहाँ से आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर देना है, और इस वीडियो को डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर सिर्फ ऑडियो बच जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको थोड़ा सा जूम कर लेना है 2 फिंगर की मदद से, और जूम करने के बाद आपको फर्स्ट फोटो को कट यहाँ से लगाना है। ठीक है, देख सकते हो यहाँ पर बीट स्टार्ट हो रहा है, तो आपको यहाँ पर ले आना है, और उसके बाद आपको फोटो पर क्लिक करना है, कैंची पर क्लिक करना है, और आपको ट्रिम टू राइट ऑफ प्ले हट कर देना है। ठीक है, उसी तरह आपको सेकेंड फोटो को बीट के हिसाब से आपको ट्रिम टू राइट ऑफ प्ले हट करना है। देख सकते हो जहाँ जहाँ बीट है वहाँ आपको ट्रिम टू राइट ऑफ प्ले हट करना है। ठीक है, देख सकते हो मैं यहाँ पर इसको ले आ रहा हूँ, उसके बाद ट्रिम टू राइट ऑफ प्ले हट। इसी तरह आपको जितना फोटो है उन सभी फोटो को आपको काट लेना है एक एक करके। ठीक है, तो सो गाइस देख सकते हो यहाँ पर मैंने सभी फोटो को काट लिया हूँ, एक और लास्ट का फोटो बच गया है, तो मैं इस फोटो को भी काट लिया हूँ। उसके बाद जितना फालतू का फोटो आ जाए उन सबको आपको डिलीट कर देना है। तो मैं सभी फोटो को डिलीट कर दिया हूँ जो फालतू का आ गया। उसके बाद आपको फर्स्ट फोटो की तरफ आ जाना है, अच्छे से आपको बीट के हिसाब से काटना है। ठीक है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है। उसके बाद आपको फर्स्ट फोटो पर क्लिक करके आपको क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक कर देना है, और सबसे नीचे चले जाना है। ठीक है, सबसे नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा गेट मोर में जाने के बाद आपको इन एनिमेशन डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, इन एनिमेशन, और इन एनिमेशन डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप डाउनलोड कर लोगे तो इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर आपको शो होने लगेगा क्लिप ग्राफिक्स में इन एनिमेशन, तो आपको इन एनिमेशन पर क्लिक कर देना है, और आपको सबसे नीचे चले जाना है, और 44 नंबर का ग्राफिक्स आपको अप्लाई कर देना है इस फोटो पर। ठीक है, उसके बाद आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये एक और बड़ा पिक रहेगा। ठीक है, तो आपको इस बड़ा पिक पर क्लिक करके आपको क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक करके आपको इन एनिमेशन में चले जाना है, और इन एनिमेशन में जाने के बाद आपको 44 नंबर का ग्राफिक्स ऐड कर देना है। उसके बाद सबसे लास्ट में आ जाना, और एक लास्ट में भी इस पर भी क्लिप ग्राफिक्स अप्लाई करना पड़ेगा। तो आपको इस लास्ट वाले फोटो पर क्लिक करके क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक करके आपको सबसे नीचे चले जाना है इन एनिमेशन में, और 44 नंबर का ग्राफिक्स आपको इस पर भी अप्लाई कर देना है। ठीक है, तो देख सकते हो मैंने 2-3 फोटो पर ग्राफिक्स अप्लाई कर दिया हूँ।
एक है फर्स्ट, उसके बाद यहाँ पर ये जो बीच वाला है ये भी बड़ा पिक है, और उसके बाद यहाँ पर लास्ट में एक बड़ा पिक है। तो 3 फोटो पर आपको ग्राफिक्स अप्लाई करना है जो फोटो बड़ा रहे, ठीक है। और जो छोटा छोटा पिक है उन सब में आपको कुछ नहीं करना है, जो बड़ा पिक है तीनों उसी में आपको ग्राफिक्स अप्लाई करना है, ठीक है। उसके बाद आपको फर्स्ट की तरफ आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके आपको इस तरह का एक इफेक्ट रहेगा, तो आपको इस इफेक्ट को इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसको लेंथ को पूरा वीडियो में डाल देना है, ठीक है। या फिर आप इस तरह भी कर सकते हो, स्प्लिट स्क्रीन इसका फुल कर सकते हो, तो ये पूरा वीडियो में आ जाएगा। उसके बाद आपको इसी इफेक्ट पर क्लिक करके इसका साउंड आपको म्यूट कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है और सबसे नीचे चले जाना ब्लेंडिंग में, और ब्लेंडिंग में जाने के बाद आपको इसका ब्लेंडिंग स्क्रीन कर देना है। उसके बाद आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपको फिर से लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके आपको डाउनलोड फाइल में चले जाना है, और एक व्हाइट बॉर्डर होगा तो व्हाइट बॉर्डर को यहाँ पर इंपोर्ट करना है। उसके बाद आपको इस बीच वाले पर क्लिक करके इसका स्प्लिट स्क्रीन फुल कर देना है। उसके बाद आपको टिक कर देना है और सबसे लास्ट में आ जाना है, और आने के बाद यहाँ से जो फालतू का इफेक्ट रहे आपको उसको डिलीट कर देना है, और जो फालतू का बॉर्डर है उसको भी डिलीट कर देना। आपको सिर्फ वीडियो तक मात्र रखना, जहाँ तक आपका फोटो रहे उतने तक ही मात्र रखना। उसके बाद आपको ये सारा काम कंप्लीट हो चुका है, ये स्टेटस बनकर तैयार हो गया है। एक बार मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ कि कैसा बना। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसको सेव करना है। सेव करने के लिए यहाँ पर आपको तीर का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इस तीर वाले बटन पर क्लिक करके आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है, तो ये एक्सपोर्ट हो जाएगा। मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, मैंने इससे पहले करके रखा था, तो मैं इसको कैंसिल कर देना हो, ठीक है। तो आई होप गाइज आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार के नए नए ट्रेंडिंग स्टेटस एडिटिंग मैं आप सबके लिए लेके आता रहता हूँ। और इस तरह का स्टेटस अभी इंस्टाग्राम पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, तो जल्दी जल्दी आप भी इस तरह का अपने फ़ोटो को एडिट करिए और इंस्टाग्राम रील पर अपलोड करिए, तो 100% वायरल होगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।